सब्जी क्या बनाई, बगाड़ा हो गया नीचे गिर गए। हेलो गाइस, कैसे हो? आई होप कि आप सभी बढ़िया होंगे। आज की एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो अभी बारिश आ रही है, तो बारिश के एंजॉय ले लिया है। राजस्थान के अंदर बारिश कभी कभार ही आती है, हमारे इधर तो कम ही आती है। तो आ रही है, मतलब ये देखा जाए तो साल में 10 दिन ही बारिश आती है, बहुत कम अच्छी तरह से। भाई तो कोहरे वगैरह आती है, तो आ जाइए बारिश। मौसम तो कब का ही हो रहा था, कल भी था, इसलिए तो वहाँ घूमने नहीं गए, बाकी तो जाते हैं। तो आ जाइए बारिश, ये क्या लग रहा है? अब थोड़ी तेज आई है, तो इसकी एक अच्छी सी क्लिप बनाते हैं। भाई साहब, पूरा फ़ोन गीला हो चुका है। हमारा फ़ोन वाटर प्रूफ नहीं है, इसको जाके साफ़ करते हैं, क्योंकि फ़ोन ख़राब हो जाएगा तो अगले दिन वीडियो कैसे आएगी, पापा कूटेंगे अलग से वो। तो मैं फ़ोन पूछते तो अपनी बनो रानी गीली हो रही है, क्या करें, गीले होने का हमको तो भाई पापड़ वापस फ़ोन गीला हो रहा है, ले जाते हैं अंदर बंद करते हैं। दिन की सबसे तेज़ बारिश है आज। ये थोड़ा बहुत गीला वीला हो चुका है, तो पोछा लगा लेते हैं। पोछा लगा लें, गीला हो गया, एक ठंडा हो रहा दिखता है इसको सही कराते हैं। गुड मॉर्निंग। तो आज इसने एक बार पहले सीजन की पहली बारिश है जो कल की आ रही है। नेक्स्ट डे है आज। तो आज बालाजी जाएंगे, मतलब ये है, बालाजी की चलते हैं। तो हम बालाजी के जाने के लिए रेडी हो चुके हैं, बालाजी के चलते हैं। बालाजी के चलते हैं। कैसा लग रहा हूँ रेनकोट में? बालाजी के भक्त। तो हम मंदिर पहुँच चुके हैं। इतनी बारिश आ रही तो भी देखो कौवे खाना खाने के लिए आ चुके हैं। भूख लगती है, आप भी हो सके तो आपके पास वाले चिड़िया कौवे किसी को भी खाना वाना डाला करो। गाइस, तालाब में पानी नहीं है। मेरी एक वीडियो आप जाके उस वीडियो आई बटन पे लिंक मिलेंगे, चलिए ये वीडियो पूरी देखिए। अभी कोई नहीं है, तो अपन मंदिर से जाके आ चुके हैं। अभी एक पागल
पार्सल आ चुका है। प्यार देने के लिए खाना बना रखा है होगा, भूख लग रही है, खाना खा लेते हैं। प्लेट लिए, सब्जी क्या बनाई, बगाड़ा हो गया नीचे गिर गए, काम बढ़ गया है। इसको समेट कर सब्जी क्या बनाई, चलो आलू की सब्जी है, खाते हैं खाना। बगाड़ा हो गया नीचे गिर गए, काम बढ़ गया है। इसको समेट कर सब्जी क्या बनाई, चलो आलू की सब्जी है, खाते हैं खाना। काम बढ़ गया है। इसको समेट कर सब्जी क्या बनाई, चलो आलू की सब्जी है, खाते हैं खाना।